जब कौरव और पांडवों का युद्ध शुरू हुआ, बड़े बड़े वीर गति को प्राप्त हुए और उसमें वीरस्वथं वीर गतिम गतेषु वृकोदरस्य गदाभिमर्शदे। और वृकोदर भीम की गदा के प्रहार से दुर्योधन जो धृतराष्ट्र का पुत्र था, आज वह रुदन करता उस युद्ध स्थल पे पड़ा हुआ है। वृकोदरस्य गदाभिमर्शने भगनेरुदण्डः धृतराष्ट्रपुत्रः। धृतराष्ट्र का पुत्र दुर्योधन युद्ध स्थल पे रुदन करता पड़ा था और रोता हुआ। तब तक उसका मित्र अश्वस्थामा पहुंच गया और अश्वस्थामा ने पूछ लिया, अरे मित्रवर, ये तेरे साथ इतनी बड़ी अन्याय, इतना बड़ा कार्य किसने किया? दुर्योधन ने कहा, भला पांडवों के अलावा मेरा बाल बांका कौन कर सकता है? ये गति तो मेरी पांडवों ने किया। अश्वस्थामा ने कहा, ये गति तुम्हारी पांडवों ने किया, फिर मैं तुम्हारी सहायता क्या कर सकता हूं? जैसे इस बात को कहा अश्वस्थामा ने कि मैं आपकी सहायता कैसे करूं? दुर्योधन ने कहा, अगर आप मेरी सहायता करना चाहते हो मित्र अश्वस्थामा, तो एक कार्य करो, एक बार पांडवों को मार के मेरे चरणों में डाल दो। बस ये मेरी अंतिम अभिलाषा है, यही मेरी अंतिम इच्छा है। ठीक है, ये कार्य मैं अवश्य करूंगा, आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ। ऐसा अश्वस्थामा ने किसको कहा? अपने मित्र दुर्योधन को आश्वासन दिया। और आज पांडवों को मारने के लिए चल पड़ा। कौन? अश्वस्थामा। पांडवों के शिविर की ओर गया। पांडवों के शिविर में सो रहे थे, पांडव शिविर में सो रहे थे। एकाएक अर्धरात्रि का समय अर्जुन की नींद खुली और जैसे अर्जुन की नींद खुली तो अर्जुन ने देखा क्या? द्वार पर द्वारिकाधीश खड़े। द्वारिकाधीश को देख करके अर्जुन ने पूछा, केशव, इस रात्रि में आप सोए नहीं? आपको नींद नहीं आई क्या? कन्हैया ने कहा, अर्जुन एक बात बताओ, क्या तुम्हें नींद आती है क्या? अर्जुन ने कहा, केशव, मुझे नींद आती है और मैं सोता भी हूं। कन्हैया ने कहा, अर्जुन तुम्हें नींद आती है? अर्जुन ने कहा, केशव, मेरे नींद आने का कारण है और मैं सोता भी हूं। उसका कारण सुनो। मेरे नींद आने का वो कारण है गोविंद, मैंने अपने जीवन की लगाम, मैंने अपने जीवन की चाबुक, मैंने अपने जीवन का सर्वस्व आपके हाथों में समर्पित किया। जब ये जीवात्मा परमात्मा के हाथों में अपनी बागडोर, अपने जीवन की लगाम, अपने जीवन की चाबुक गोविंद के हाथों में समर्पित कर देता है, तो फिर तो ये आनंद निर्द्वंद होके मस्ती में सोता है। लेकिन हम लोग एक कमी करते हैं क्या? हम सब कुछ समर्पित कर सकते हैं, लेकिन हम लोग परमात्मा के हाथों में अपनी ये बात समर्पित नहीं करते। और जब तक ये व्यक्ति समर्पित नहीं करेगा, अर्जुन ने कहा, केशव, मेरे नींद आने का मात्र यही एक कारण है, मैंने अपने जीवन की लगाम, मैंने अपने जीवन की चाबुक, मैंने अपने जीवन का सर्वस्व आपके हाथ में समर्पित किया। और जब ये जीवात्मा, जब ये व्यक्ति परमात्मा के हाथों में अपनी बागडोर समर्पित करता है, तो फिर आप मस्ती में कुछ भी करो, कैसे भी रहो। और जब तक नहीं करता तब तक मन में पीड़ा, भय, व्याधा। आप सोचोगे महाराज, भला ये भी समर्पित करने की कोई वस्तु होती है क्या? मन में होता है कि नहीं? महाराज भला हम ऐसा क्या करें?
जो भगवान के पास मेरा मन लग जाए। लेकिन हम लोग दुनिया की सारी दौलत, हनुमान जी के मंदिर जाऊं, शंकर बाबा के मंदिर जाऊं, राम जी के दो चौखट पर जाऊं, हम लोग भगवान के मंदिर में जाते हैं तो भगवान से मांगते हैं, भगवान को नहीं मांगते, भगवान से मांगते हैं। और जिस दिन व्यक्ति भगवान को मांगेगा उस दिन ये जीवन ही उसका बदल जाएगा, आनंदमय हो जाएगा। इसलिए मंदिर जाके भगवान से मत मांगो, भगवान को मांगो। और जब भगवान ही आपके हो जाएंगे तो फिर आपके पास कमी किस वस्तु की। इसलिए हमेशा भगवान के पास जाओ, अपने मंदिर के चौखट में ठाकुर जी की अर्चना करो, अपने घर के देवालय में बैठो, भगवान से कहो हे गोविंद बस आप मेरे बन जाओ तो हमारा ये जीवन। और जब तक ये इसको अपना नहीं बनाओगे ना तो आपको दुनिया की सारी दौलत दे देगा। जैसे एक छोटे से बालक को आप खिलौने देते जाओ, वो खिलौने में मस्त रहता है, कभी तोड़ के फेंक देगा, कभी मस्त हो जाएगा, कभी रो पड़ेगा। इसी प्रकार से हमारे भी जीवन में परमात्मा हमें नाना प्रकार का उपहार दे देता है। और थोड़ा सा जब दुख देता है ना तो फिर हम इस चौखट उस चौखट पे तलाश लगाने लगते हैं, घूमने लगते हैं, एक बार तो ठीक कर दो। इसलिए हमेशा उस परमात्मा से मत मांगो, परमात्मा को मांगो। हे गोविंद, आज अर्जुन ने यही कहा, केशव मुझे कुछ नहीं, मैंने तो अपने जीवन का सर्वस्व आपको समर्पित कर दिया। एक महात्मा और अर्जुन ने कहा, केशव अब मुझे कोई जरूरत नहीं है, हमने तो सब कुछ आपको समर्पित किया। एक महात्मा भी कहते अर्जुन की बात है, अर्जुन कह रहा है क्या केशव उस महात्मा की तरह मेरा भी जीवन है क्या कि माला जपहु न कर जपहु अर्जी हवा जपे न राम, मेरा सुमिरन हरि करे मैं पावा विश्राम। जब आप अपने जीवन की लगाम, जब आप अपने जीवन की चाबुक गोविंद को समर्पित कर दोगे ना तो फिर आपको माला जपहु न कर जपहु अर्जी हवा जपे न राम। जब आप अपने जीवन को परमात्मा के साथ समर्पित करोगे ना तो फिर न आपको माला जपने की जरूरत है, न जिह्वा से राम राम करने की जरूरत है। माला जपहु न कर जपहु अर्जी हवा जपे न राम, मेरा सुमिरन हरि करे मैं पावा विश्राम। फिर उस समय क्या, उस समय तो परमात्मा ही आपका भजन करते हैं। और आप क्या करते हो, महात्मा कहते हैं न अब करमाला करता और अब ये जीवा भी राम राम नहीं करती, और क्या करता हूं न मंदिर जाता न गंगा स्नान करता, बस अब तो ये काम करता हूं, बढ़िया पड़े पड़े आराम फरमाता हूं। फिर आपका भजन कौन करता है तो कहते मेरा सुमिरन हरि करे। अब तो स्वयं मेरा सुमिरन, मेरा खुद का भजन मेरा परमात्मा करता है और मैं मेरा सुमिरन हरि करे मैं पावा विश्राम। मैं तो बस आराम फरमाता हूं और मुझे मेरा कोई काम नहीं है, आराम फरमाने का मेरा काम हो गया है। इसलिए जब ये व्यक्ति अपने जीवन का लगाम, अपने जीवन की चाबुक गोविंद के हाथ में समर्पित करो। आप मंदिर जाते हो, आप चित्रकूट
जाते हो, आप विंध्याचल जाते हो, आप वृंदावन जाते हो, विश्वनाथ भगवान के पास जाते हो, जहां भी जाओ आप जैसे घर की आपकी पत्नी है, वो मंदिर जाती है तो सबसे पहले क्या करती है? घर में देवर को, जेठ को, जेठानी को, सास को, ससुर को, सभी को प्यार करती, सभी को भोजन कराती है। पर जब मंदिर जाती है तो सबसे पहले क्या करती है? मंदिर की चौखट में जाएगी तो सबसे पहले प्रार्थना करती है क्या? हमारे पुत्र, हमारे पति सुंदर बने रहें। जैसे उस स्त्री का विश्वास पति और पुत्र में रहता है, उसी प्रकार से इस जीवात्मा का प्रेम, विश्वास अपने परमात्मा के प्रति होना चाहिए। हमारे पति, हमारे सर्वस्व, और इस जीवन को गोविंद के समर्पित जीवन को हवाले करो। आज अर्जुन ने यही कहा, केशव मेरा अपना कुछ नहीं, बस मैं तो आराम फरमाता हूं। और कन्हैया ने कहा, अर्जुन ठीक कहते हो, पर ये जगह तुम्हारे सोने की नहीं है। क्या किया? आज अर्जुन को कहा, अर्जुन ये रात्रि तुम्हारी यहां सोने की नहीं, लेकर के चल पड़े। सुदूर निर्जन वन की ओर गए और एकांत निर्जन वन में इधर अश्वत्थामा का रथ चला और आ गया। कहां पर? जहां पांडव सो रहे थे। पांडव तो थे नहीं, पांडवों को उठा करके कन्हैया लेके सुदूर चले गए और वहां द्रौपदी के 5 पुत्र सो रहे थे। द्रौपदी के 5 पुत्रों को सोता हुआ देख करके अश्वत्थामा पांडव समझ लिया, और पांडव समझ करके अश्वत्थामा ने सोचा ये तो पांडव सो रहे हैं, और क्या किया? सोते हुए द्रौपदी के 5 पुत्रों के गर्दन को काटा और लेके चला गया। और अपने मित्र दुर्योधन से कहा, अरे मित्र दुर्योधन, मैंने आपका कार्य किया, मैंने आपके मन की बात को पूर्ण किया। दुर्योधन ने कहा, अश्वत्थामा मेरे कार्य को? अरे आपने कहा एक बार पांडवों को मार के मेरे पास ला दो, ये मेरी अभिलाषा है, मैंने पांडवों को मार के लाया है। दुर्योधन ने कहा, पांडव कोई खेत के गाजर मूली नहीं है, बस गए ऐसे काट के चले आओगे। पांडवों के जीवन में हर पल पल गोविंद का पहरा साया नजर आता है। प्रमाण क्या है? उसने कहा, अरे मैं गर्दन काट के लाया हूं, प्रमाण की बात करते हो? जैसे गर्दन लेकर के गया और कहा, देखो महाराज, ये देखो मैं काट के लाया गर्दन। दुर्योधन ने जैसे सर को दबाया, अरे ये तूने क्या किया? ये पांडव नहीं है, ये द्रौपदी के 5 पुत्र हैं, ये तूने क्या कर दिया अश्वत्थामा? अब तो तूने ऐसा कार्य किया कि मेरे परिवार में कोई मुझे जल देने वाला भी नहीं बचा, तर्पण करने वाला भी नहीं बचा। ये द्रौपदी के 5 पुत्र थे जिनको तुमने सोते हुए मार दिया है। अब तो मेरे घर में कोई जल देने वाला भी नहीं बचा। दुर्योधन सोचने लगा। इधर अश्वत्थामा बैठा है। प्रातः काल के बेला दुर्योधन द्रौपदी की निद्रा खुली और प्रातः काल होते द्रौपदी अपने पुत्रों के शिविर की ओर जा रही है। और जैसे पुत्रों के शिविर की ओर गई तो क्या देखा? मातुः शिशूनां निधिनं सुतानां निशम्य घोरं परितप्यमाना तदा हृदयप्या यकुलाकुलाक्षी सप्तनयन्याः किरीटमाली। और जैसे शिविर में खून की धार को देखा, तड़प पड़ी, रो पड़ी। प्रातः काल की वेला
द्रौपदी ने सोचा आज इस रात्रि में भला किसने ऐसा अन्याय किया, किसने इतना बड़ा अपराध किया। और जैसे शिविर में प्रवेश किया तो क्या देखती है, खून की धार बह रही है। सोते हुए 5 पुत्रों के गर्दन को काट लिया गया। द्रौपदी ने सोचा आखिर ऐसा अन्याय किसने कर दिया। मातुः शिशूनां निधिनं सुतानां निशम्य घोरं परितप्यमाना तदा रुदप्याय कुलाकुलाक्षी सप्तन्यन्याः किरीटमाली। हे गोविंद, मुझे दुख इस बात का नहीं है, मुझे दुख इस बात का है, एक एक से अतिरथी वीरों के पुत्र थे, अगर इनको युद्ध में मार दिया गया होता मुझे कोई वेदना न होती, लेकिन इनको सोते हुए मार दिया गया। कष्ट तो मुझे इस बात का है, अगर युद्ध में मारे गए होते तो मैं एक वीरांगना की मां कहलाती। दुख तो इस बात का है। तब तक द्वारकाधीश श्री कृष्ण अर्जुन के रथ को लेकर के आए। लाखों नर नारी खड़े हैं और अर्जुन ने जैसे ये दृश्य देखा, ये दृश्य देखते अर्जुन ने तुरंत अपनी गांडीव उठाया और द्रौपदी से कहा, अरे द्रौपदी, मैं अपने गांडीव की सौगंध खा के कहता हूं, गांडीव मुक्तेरुपरे शिखा परे त्वभक्त्र मन्याससि दग्धपुत्रा। अरे द्रौपदी, मैं अपनी गांडीव उठा के सौगंध खा के कहता हूं, तुम्हारे पुत्रों के हत्यारे को, चाहे वो आकाश में हो, चाहे वो भूमंडल में जमीन में हो, उसे ढूंढ के लाऊंगा और जैसा आप कहोगी वैसा उसे मृत्यु दंड भी दूंगा। आज अश्वत्थामा को ढूंढने के लिए अर्जुन का रथ निकल पड़ा, स्वयं द्वारिकाधीश सारथी। अब एकांत निर्जन वन में अश्वत्थामा बैठा है। अर्जुन को देखा कि अरे अर्जुन तो मेरा पीछा किया है, ढूंढने के लिए निकला। और जैसे अर्जुन को आगे बढ़ते देखा, अश्वत्थामा समझ गया कि अब मैं बच नहीं पाऊंगा। अश्वत्थामा बड़े व्याकुलता डर के मारे क्या किया, अश्वत्थामा के पास एक वज्र ब्रह्मास्त्र था। उसने अर्जुन को देखते अपने वज्र का सरसंधान कर दिया और जैसे वज्र ब्रह्मास्त्र को छोड़ा, अर्जुन की तरफ बढ़ा। अब तो अर्जुन एकदम तड़पने लगा, चिल्लाने लगा, अरे केशव, ये ब्रह्मास्त्र मुझे जला के राख कर देगा, खाक कर देगा। अर्जुन ने तुरंत गोविंद के चरणों को पकड़ा और प्रार्थना करने लगा, केशव, कृष्ण कृष्ण महाबाहो भक्तानां भयंकर त्वमेको दाहमानानां मपवर्गो न संश्रिते। हे केशव, आप कृपा करके मुझे बचाएं। ये जो अश्वत्थामा ने वज्र ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया है, ये मुझे जला के राख कर देगा, खाक कर देगा। कन्हैया ने कहा, अर्जुन, कभी कभी विष की औषधि विष हुआ करती है, लोहे को लोहे से काटा जाता है, कांटे को कांटे से निकाला जाता है। जैसे इसने वज्र ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया है, ठीक इसी प्रकार से तुम्हें भी वज्र का प्रयोग करना चाहिए। जैसे लोहे को लोहे से काटा जाता है, विष को नष्ट करने के लिए विष का प्रयोग किया जाता है, ठीक इसी प्रकार से तुम्हें भी इस वज्र ब्रह्मास्त्र को नष्ट करने के लिए अपने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग करो। और जैसे प्रयोग किया, वो ब्रह्मास्त्र दूर जाकर के और ये दौड़ करके अर्जुन गया और अश्वत्थामा के केस को पकड़ लिया और रथ के पीछे बांध लिया और रथ के पीछे बांध करके ले जाके जहां लाखों नर नारी खड़े थे, ले जाके वहां खड़ा कर दिया। अरे द्रौपदी, देखो, ये रहा तुम्हारे पुत्रों का हत्यारा, बोलो इसे जमीन में गाड़ के मार दूं या इसके
शरीर के टुकड़े टुकड़े करके सिंह के सामने छोड़ दूं, लेकिन जैसा आप कहोगे वैसा इसे दंडित किया जाएगा। द्रौपदी ने जैसे ये दृश्य देखा, अर्जुन ने कहा बोलो इसको कौन सा दंड दिया जाए। द्रौपदी ने उत्तर दे दिया, अर्जुन मुंचता मुंचता मीसो ब्राह्मणो नितरां गुरु उवाचं च सहस्तस्या बंधनामेनं सति। अरे इसको छोड़ दो, छोड़ दो। मुंचता मुंचता मेषो ब्राह्मणो नितरां गुरु, इसको छोड़ दो। अर्जुन ने कहा अरे द्रौपदी तुम्हारे पुत्रों का हत्यारा है, भला इसे छोड़ दिया जाए। द्रौपदी ने कहा ये पुत्रों का हत्यारा तो है, लेकिन और भी एक इसके साथ लगा हुआ है। क्या? मुंचता मुंचता मेषो ब्राह्मणो नितरां गुरु। ये ब्राह्मण भी है और गुरुपुत्र भी है। ब्राह्मण और गुरुपुत्र को मृत्यु दंड देने का अधिकार भी नहीं है, इसलिए इसे मृत्यु दंड नहीं देना चाहिए। अर्जुन ये गुरुपुत्र भी तो है, और अभी माता गौतमी के आंखों के आंसू सूखे नहीं हैं। गुरु द्रोणाचार्य के जाने के बाद गुरुदेव की पत्नी गुरु मां गौतमी रो रही हैं, रुदन कर रही। मारोदस गौतमी जननी पतिदेवता। गुरुदेव द्रोणाचार्य के जाने के बाद माता गौतमी के आंखों के आंसू सूखे नहीं हैं, और ये एक पुत्र है और मैं एक मां हूं। एक पुत्र की वेदना एक मां समझ सकती है, और इसके मारने से मेरे एक भी वापस नहीं आ सकते। और ब्राह्मण को तो इसे भी अर्जुन मृत्यु दंड देने का अधिकार नहीं है। तुलसी बाबा ने लिखा क्या कि पूज्य विप्र सकल गुणहीना Yeah.
प्रकार से ब्राह्मण हमेशा वंदनीय होता है, पूजनीय होता है। द्रौपदी ने कहा इस ब्राह्मण को मृत्यु दंड देने का अधिकार नहीं है, ब्राह्मण तो वंदनीय है, पूजनीय है, इसको मृत्यु दंड देने का अधिकार नहीं है। और फिर एक तो गुरुपुत्र भी है, इसलिए गुरुपुत्र को भी नहीं, चाहे वह सभी प्रकार के गुणों से ही हीन क्यों न हो। इधर द्रौपदी ने ये बात अर्जुन को समझाया। अर्जुन ने कहा द्रौपदी मृत्युदंड तो नहीं, लेकिन कुछ न कुछ तो दंडे से मिलना चाहिए ना। अर्जुन ने आज अश्वत्थामा के साथ क्या व्यवहार किया? ब्राह्मण है, मृत्युदंड देना नहीं है, तो क्या किया? अर्जुनम सहसा ज्ञाया हरे नाम थासिना मणिंजहार मूर्धन्य द्विजस्य सहमूर्धजम्। जो अश्वत्थामा के मस्तक पे ब्रह्म तेज मणि थी, अर्जुन ने क्या किया? अश्वत्थामा के ब्रह्म तेज मणि को तेजसा मणिनाहीनम शिविरान परायतः। भगवान उस ब्राह्मण के ब्रह्म तेज में सुंदर ब्रह्म तेज झलक रहा था, मणि झलक रही थी। और अर्जुन ने क्या किया? तलवार की नोक से उसके ब्रह्म तेज मणि को निकाला और निकाल करके क्या किया? वपनम द्रविड़म दानम स्थाने निर्यापणम तथा ऐसे ही ब्रह्म बंधुना बंधो नायस्ति देहिकम। जो उसके मस्तक पे सुंदर ब्रह्म तेज मणि झलक रही थी ना, तलवार की नोक से निकाला और निकाल करके धक्का मार करके हटा दिया। कार्य तो इसने मृत्युदंड का किया, लेकिन मृत्युदंड नहीं दिया। जो उसकी प्रिय वस्तु थी उसको खींच लिया। आपकी बहुत प्रिय वस्तु उसको कोई छीन ले और छीनने के बाद समाज से आपको लज्जित कर दे, अपमानित कर दे, या समाज से ठोकर मार के हटा दे, तो कार्य तो आपने मृत्युदंड का किया, लेकिन उन्होंने आपको समाज से अपमानित कर दिया, यानी मृत्युदंड से भी कई गुना दंड दे दिया। यही कार्य अश्वत्थामा के साथ अर्जुन ने किया। और आज अर्जुन एकांत में अश्वत्थामा जाके बैठा और सोचने लगा, कार्य तो मैंने मृत्युदंड का किया, पर अर्जुन ने मुझे मृत्युदंड नहीं दिया। क्या किया? मेरी प्रिय वस्तु को छीन के समाज में अपमानित करके धक्का मार के हटा दिया। अब अश्वत्थामा सोच रहा है, चलो ठीक है, इसने मुझे बचाया है, कार्य तो बड़ा अन्यायपूर्ण किया है, मुझे जीने का मृत्युदंड से देना चाहिए। अब तो जितने दिन जीऊंगा उतने दिन मेरी मृत्यु होगी, समाज से अपमानित होकर के जी रहा हूं। फिर भी चलो कोई बात नहीं। दूसरी बार इस अश्वत्थामा ने क्या गलती किया? आज बैठा बैठा सोच रहा था कि अब पांडवों में तो कोई बचा नहीं है, लेकिन इसे याद आया कि अभिमन्यु की पत्नी है कौन? उत्तरा। अभिमन्यु युद्ध में मारा जा चुका है, पर इसकी पत्नी उत्तरा गर्भवती है। क्यों न ऐसा काम किया जाए कि जो उत्तरा के गर्भ में जो शिशु पल रहा है, जो बालक पल रहा है, क्यों न उसको भी मार दिया जाए कि अब पांडवों के परिवार में एक चिराग जलाने वाला भी कोई बचे नहीं पावे। ये ऐसा कौन सोच रहा? अश्वत्थामा। और बैठे बैठे आज इसने दूसरी बार उत्तरा के
गर्भस्थ शिशु को, बालक को मारने का प्लान निश्चित कर लिया और अपना ब्रह्मास्त्र प्रयोग कर दिया। और जैसे ब्रह्मास्त्र इसकी तरफ बढ़ा, उत्तरा की तरफ, और उत्तरा ने देखा ये तो चला रहा है, मुझे जला के राख कर देगा। उत्तरा ने सोचा, अरे मेरे गर्भ में तो पांडवों का एक चिराग जल रहा है। उत्तरा चीख चीख के चिल्लाने लगी और गोविंद की तरफ चीख के याद करते कहा, पाहि पाहि महायोगिन देव देव जगत्पते नान्यं त्वद्भयं पश्य यत्र मृत्यु परस्पर। हे केशव, मैं मर जाऊं, मुझे अपने जीने का शौक नहीं है, लेकिन मेरे गर्भ में पांडवों का चिराग जल रहा है, कहीं ये बुझ न जाए, आप कृपा करके इसको बचा लीजिए। मेरी बस आपसे इतनी ही अरदास है, इतनी ही मेरी आपसे प्रार्थना है। कौन किया? उत्तरा ने किया। जाको राखे साइया मार सके नहीं कोई, बालन बाका करी सके जो जग बैरी हो। जिसका रक्षक परमात्मा होता है, भला उसका कौन बाल बांधा कर सकता है? उसको कोई मार नहीं सकता। जिसका रक्षक परमात्मा होता है, गोविंद होता है। लेकिन जब जीवन में गोविंद को समर्पित करोगे तब। आज उत्तरा ने अपने जीवन को गोविंद के चरणों में समर्पित किया और कह दिया, ये जीवन है तेरे हवाले मुरलिया वाले, जीवन है तेरे हवाले मुरलिया वाले। जीवन है तेरे हवाले मुरलिया वाले।
जीवन है तेरे हवाले मोगलिया वाले, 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 जीवन है तेरे हवाले मोगलिया वाले। बोले बाल कृष्ण लाल की जय। इस प्रकार से उत्तरा के गर्भस्थ शिशु को नष्ट करने का प्रयास किया। किसने? अश्वस्थामा ने। उत्तरा ने प्रार्थना किया, केशव मैं मर जाऊं, मुझे अपने जीने का शौक नहीं, आप कृपा करके मेरे गर्भस्थ शिशु की रक्षा करें। भगवान ने अगुष्ठ रूप धारण किया और उत्तरा के गर्भस्थ शिशु की रक्षा करने के लिए तत्पर हुए। इधर उत्तरा के जीवन में मंगल कृपा किया और भगवान भोलेनाथ की कृपा से उन्होंने भी दिव्य दर्शन कराया और उत्तरा के सामने खड़े होकर के अपने जीवन को आनंदित किया, उत्तरा के जीवन में मंगल कृपा किया। उत्तरा से पूछा, उत्तरा तुम तो स्वस्थ हो कि नहीं? उत्तरा ने कहा कि सौ मैं स्वस्थ हूँ, लेकिन मेरा गर्भस्थ शिशु कैसा है? कन्हैया ने कहा एकदम स्वस्थ है, श्रेष्ठ है। ये बात देख रही थी कौन? कुंती बुआ। कुंती बुआ ने कहा अरे आज भगवान द्वारकाधीश श्री कृष्ण के इस दृश्य को देख करके कुंती बुआ ने भरी सभा में कहा ये मेरा भतीजा नहीं, ये तो भगवान है। कन्हैया ने कहा बुआ तू बाबरी है गई, पागल है गई, मैं तेरा भतीजा और तू मुझे भगवान बोलती है। कुंती बुआ ने कहा यही तो तेरी लीला है, यही तो तेरा नाटक है। किसी को मित्र बताता है, किसी को फूफा बताता है, किसी को बुआ बताता है, किसी को बहन बताता है, लेकिन जगत का मालिक है तो एक तू है और दूसरा कोई नहीं है। इस प्रकार से आज उस भरी सभा में कुंती बुआ ने गोविंद को भगवान कहा। कन्हैया ने कहा अरे बुआ भगवान का मतलब है कुछ न कुछ देने का, बोलो क्या चाहती हो? कुंती बुआ ने कहा अरे लाला मैं जो मांगूंगी आप दे दोगे क्या? अवश्य दूंगा, बोलो क्या चाहती हो? कुंती बुआ ने कहा केशव अगर आप देने की बात करते हो तो सुनो, मैं जो मांगने जा रही हूं तुम्हें देना पड़ेगा, बोलो दोगे कि नहीं? कन्हैया ने कहा अवश्य दूंगा। कुंती बुआ ने कहा ठीक है तो मैं मांगने जा रही हूं। कन्हैया विपदो संतन सत्सत तत्र तत्र जगद्गुरु भवतो दर्शनम यस्यात् अपुनर्भव दर्शनम। लाला अगर तुझे देना है तो बस एक वर दे दो। क्या? मेरे जीवन में विपत्ति पर विपत्ति, विपत्ति पर विपत्ति टूटती रहे। कन्हैया ने कहा हुआ तू पागल है गई, बावरी है गई, अरे भला यहाँ मांगने की बारी आई तो तूने विपत्ति मांग लिया, क्या विपत्ति भोगते भोगते तेरा पेट नहीं भरा क्या? अरे बुआ जरा ध्यान से सुन, जिस स्त्री के भरी जवानी में जिसके पति की मौत हो जाए उससे बढ़ के विपत्ति क्या हो सकती है? तुम्हारी भरी जवानी में तुम्हारे पति पांडु की मृत्यु हो गई, पहली विपत्ति। दूसरी विपत्ति तेरे 5 पुत्रों को मारने के लिए धृतराष्ट्र के पुत्र कभी लक्षा भवन में जलाने का प्रयास किया तो कभी ऋषि दुर्वासा को भेज के श्राप दिलाने का, और आज मांगने की बारी आई तो विपत्ति मांग लिया। अरे बुआ क्या आज विपत्ति भोगते भोगते पेट नहीं भरा क्या? कुंती बुआ ने कहा लाला जिसको तुम विपत्ति कहते हो ना
वो विपत्ति नहीं, वही तो जीवन की सबसे बड़ी संपत्ति है। लाला सुख के माथे सिल परे जो हरि हृदय से जाए, बलिहारी बा दुख की जो पल पल नाम रटा। अरे लाला, उस दुख की मैं बलिहारी जाऊं जिस दुख में मेरा श्याम सुंदर मेरे समीप खड़ा रहे। उस दौलत को लेके भला क्या करूंगी जिस दौलत में मेरा गोविंद मुझसे दूर चला जाए, रूठ जाए। ऐसे दौलत की मुझे जरूरत नहीं है। सुख के माथे सिल पर जो हरि हृदय से जाए, उस सुख को लेके क्या करूंगी जिस सुख से मेरा गोविंद ही मुझसे दूर चला जाए। और हम लोग क्या करते हैं, जब जीवन में थोड़ा सुख आता है ना, तो भगवान कौन सी वस्तु होता है उसको तो हम दूर छोड़ जाते हैं। और अगर एक बार बुखार आ जाए ना, 107 डिग्री चली जाए, तो राम राम के अलावा दूसरा नाम भी नहीं याद आता। ये हमारे जीवन में, इसलिए हमेशा हर पल गोविंद को याद करो। हम लोग क्या करते हैं, दुख में सुमिरन सब करें और सुख में करे न कोई। जो सुख में सुमिरन करें तो दुख काहे को हो। जब भगवान थोड़ा सुख देना, ये मत समझो जो सुख में सुमिरन करें तो दुख काहे को हो। जब सुख में गोविंद का स्मरण करोगे, ध्यान करोगे, तो जीवन में दुख आएगा ही। लेकिन हम सुख में गोविंद को भूल जाते हैं और दुख में गोविंद को याद करते हैं। इस प्रकार से हर पल गोविंद के साथ कृपा बनाए रखने का प्रयास करना चाहिए। हमेशा गोविंद का ध्यान करना चाहिए। चलिए, हम लोग बहुत सुंदर दिव्य भगवान भोलेनाथ के दिव्य दरबार का दर्शन करेंगे और बहुत ही दिव्य आनंद का यह समय कार्तिक के महीने में हमारे गुप्ता जी, हमारे बाबूजी जायसवाल परिवार की तरफ से जो आयोजन हो रहा है, आप सभी लोग इसका दिव्य भरपूर आनंद लें। और ये संयोग बार बार नहीं मिलेगा। अगर आप सोचो कि नहीं हमें ये आयोजन फिर जल्दी मिल जाए, तो ये इतना जल्दी संभव नहीं हो पाता। ये आपको 17 तक मिलेगा, इसके बाद जल्दी संभव नहीं हो पाता।